हेलो दोस्तों, मैं दिनेश किओरा। इस चैनल पे आपका स्वागत है। हम आपको इस कार्यक्रम घर हो तो ऐसा के अंदर बहुत सारे ऐसे हेल्थ के टिप्स दे रहे हैं, बाकी चीज़ों पे टिप्स दे रहे हैं और साथ में पार्ट्स के अंदर ट्यूटोरियल भी कर रहे हैं। आपको ये प्रोग्राम पसंद आ रहे हैं, फीडबैक भी अच्छी आ रही है, जिससे हमें भी बहुत खुशी है। हम ऐसे टिप्स देने की कोशिश कर रहे हैं, उपाय देने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके द्वारा क्या कहते हैं कि पैसे बिल्कुल ना लगें। घर में ही जो आपके पास चीज़ें हैं, उन्हीं का उपयोग करके, प्रयोग करके आप अपनी सेहत अच्छी रख सकते हैं। किसको अपनी अच्छी हेल्थ जो होती है अच्छी नहीं लगती है? आपका स्वास्थ्य, आपकी सेहत, किसके चेहरे पे ऑरा ना हो, चमक ना हो। यानी कि चेहरा वही होता है जहां पे चमक हो, जहां पे एक तरह से क्या कहते हैं कि आभा निर्माण हो, चेहरे पे एक मुस्कुराहट हो और कोई उसको देखे तो कहे वाह क्या बात है, कि इस व्यक्ति से चलो बात करते हैं। ये जो चेहरे की आभा है, ये जो ऑरा है, ये कहां से आता है? जब आपका बॉडी का जो एक्सेस सिस्टम है, एनर्जी एक्सेस सिस्टम है, वो बैलेंस्ड होता है। हर चीज जो आपको करनी है पूरब दिशा की ओर देख के करनी है। मैं कई बार कह चुका हूं पहले के एपिसोड्स में। पूरब की दिशा की ओर देख के आप बात करेंगे तो आपकी एनर्जी एक्सिस जो है सेंट्रल में रहेगी, सेंटर में रहेगी, अलाइंड रहेगी बॉडी के साथ में, तो आपकी सेहत हो जाएगी बेहतरीन। चेहरे पे आएगी नई चमक, क्योंकि नकली चीजें, पाउडर क्रीम लगा के जो चमक आती है वो सिर्फ क्षण भर की होती है, और जो असली चमक आती है वो परमानेंट होती है। अब हम आपको ये एक और उपाय बताने जा रहे हैं। अब आपको कोल्ड एंड कफ बहुत ज्यादा है, आपको ठंड लग रही है, कोल्ड है, कफ है, अब ये जुकाम हो गया, रुकता नहीं है। और कई बार आजकल तो कहते हैं कि उससे ये भी खतरा होता है कि कोई महामारी ना हो गई हो, तो आजकल ऐसी बातें भी होती हैं। तरह तरह की महामारियां इस दुनिया में आती रहती हैं, जाती रहती हैं, तो कहीं एक जगह से दूसरी जगह ना जाना पड़ जाए, ये भी हो जाता है। यहाँ पे अगर आपको कोल्ड हो जाता है तो आपकी बॉडी के अंदर चाहिए होती है गर्माहट। कई बार आपके घर में दादा दादी भी कहते हैं कि गर्म चीज़ें दो, इसको गर्म हलवा बना के दो, ताकि इसकी सेहत में सुधार हो, जुकाम ठीक हो जाएगा। अब आपको करना क्या है? अब जो मैंने बताया कि जो लेफ्ट की जो नासिका होती है, ये जो नोज है, ये चंद्रमा की है, राइट वाली जो होती है सूर्य की होती है, और बीच वाली सुषुम्ना होती है जो गुरु की नाड़ी होती है। हम बाकी नाड़ियों पे नहीं जाएंगे, हजारों हैं, सिर्फ 3 पे जाएंगे। जो चंद्रमा की नाड़ी है लेफ्ट के अंदर, मैं आपको बताऊं कि ये होती है ठंडी, ये आपकी बॉडी का एयर कंडीशनर है। और जो राइट है, ये है सूरज की नाड़ी, ये है गर्म, तो यानी कि ये आपकी बॉडी का हीटर है। तो आप अपनी बॉडी के अंदर हीटर और एयर कंडीशनर यूज कर सकते हैं। ऐसे ही जब सर्दियां होती हैं तो आप अपने घरों में हीटर चला लेते हो, गर्मियां होती हैं तो आप एयर कंडीशनर चला लेते हो। अब ये हीटर और एयर कंडीशनर तो आपके शरीर में भी है, हैरानी हो रही है? यहाँ इनबिल्ट है अंदर, बिल्कुल बन के आए हैं भगवान की ओर से। आपके पहचानने की जरूरत है, आप पहचान नहीं पाते इसको। अब आपको क्या करना है? फिक्र मत कीजिए, मैं आपको कोई योगा करने को नहीं कह रहा हूं, मैं कोई आपको यहां से अनुलोम विलोम भी करने को नहीं कह रहा हूं, बिल्कुल नहीं। मैं बिल्कुल आसान चीज कहूंगा जिसको एक छोटा बच्चा भी कर सकता है। आपको कोई लंबी लंबी सांसें नहीं लेनी है, आपको कोई सांस यहां से लेके वहां नहीं छोड़नी है। मैं तो सिर्फ सिंपल उपाय करूंगा। आप दिन में 3 बार कर लेंगे उसको, तो आप पाएंगे कि आपका जुकाम, कोल्ड, कफ ठीक होने की ओर आगे बढ़ रहा है, और आपके चेहरे का ऑरा, यानी कि आभा मंडल, वो बिल्कुल अच्छा होके आगे जा रहा है और लोगों को पसंद आएगा। चेहरे की चमक किसको पसंद नहीं आती? आप बाहर जाएं, जिसके चेहरे में चमक होगी, लोग उसकी ओर आकर्षित होते हैं, उससे बात करते हैं। सही बात है कि नहीं है? और दूसरी बात, इस आभा मंडल की वजह से आपके चेहरे पे आती है एक मुस्कुराहट, आपकी आंखों में आती है चमक, और आपकी जो स्किन होती है, स्किन पे आती चमक बिना किसी कॉस्मेटिक्स के, बिना किसी पाउडर क्रीम के। मैं सच कह रहा हूं आपसे। तो यहां पर आपको करना क्या है? सिंपल सा नुस्खा है। 21 बार, आपको 21 बार तो बहुत ज्यादा है, बहुत आसान है। 21 बार मुंह कीजिएगा बंद, और जो लेफ्ट की जो आपकी नाक है, इसको कीजिएगा बंद। आपको 21 बार नॉर्मल सांस लेना है, लंबा सांस लेके नहीं छोड़ना है।
कि आप सोचो प्रैक्टिस कर रहे हो, नहीं। जो बड़े बड़े बाबा जी सिखाते हैं ना, उसकी तरह नहीं, क्योंकि यहां हम योगा नहीं कर रहे हैं। हमने क्या करना है, यहां पे हम इसको बंद करेंगे, 21 बार इससे सांस लेंगे, तो उससे होगा क्या, वैज्ञानिक तरीके से हमारी बॉडी के अंदर जो चंद्रमा की नाड़ी है, जो ठंडी नाड़ी है, वो बंद हो जाएगी और उस टाइम सूर्य की नाड़ी काम करना शुरू कर देगी। यकीन मानिए ये होता है। और वहां से, क्योंकि बॉडी के अंदर यहां से गर्माहट आएगी, जो पिंगला नाड़ी है राइट की, सूर्य की, तो चंद्रमा की है, ठंड कम हो गई, ठंड चली गई और अंदर गर्मी आनी शुरू हो गई। तो जो हलवा खाना है आप उसको भी साइड में रख लीजिए, खाना तो खा लीजिए, कोई बात नहीं, दादा दादी ने बनाया, माँ बाप ने बनाया, तो आप खाइए उसको, लेकिन ये करने से तुरंत असर पड़ता है। आपको क्या करना है, सिर्फ दिन में 3 बार, कभी भी खाना खाने से पहले, बाद में, कोई टाइम की दिक्कत नहीं है, 3 बार करना है, 21 बार, सिर्फ 21 बार, फिर दोबारा करोगे फिर 21 बार। मुश्किल से 1-1.5 मिनट का काम है साहब। तो अपनी अच्छी सेहत के लिए डॉक्टर के पास जाके पैथोलॉजिकली इतने टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं, इतनी गोलियां खाने की ज़रूरत नहीं, इसको कीजिए बंद और 21 बार सांस लीजिए, तो सूर्य की नाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, चंद्रमा की नाड़ी हो जाएगी बंद। और नॉर्मली 45 मिनट, 40 मिनट, आधा घंटा, 1 घंटा ये नाड़ी रहती है, हर व्यक्ति की थोड़ी अलग अलग होती है समय। और सूर्य की नाड़ी आई तो अंदर से सुधार होना शुरू हो जाता है। दिन में 3 बार, कोल्ड कफ गायब होना शुरू हो जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि अगर आपको सूर्य की नाड़ी स्टार्ट करनी है तो छोटे बच्चे कहेंगे मैं तो ऐसे नहीं करता, मुझसे नहीं हो रहा है, तो बच्चे को लिटा दीजिए, लिटा के उसको कहिए कि साइड में होके लेट जाए, यानी कि या तो लेफ्ट साइड से या राइट साइड से, पर राइट साइड से नहीं लेटना है, लेफ्ट साइड से लेटना है। तो लेफ्ट साइड से जब आप लेट जाएंगे तो लेफ्ट साइड से लेट के क्या होगा कि वो पोज बन जाता है बॉडी का, उसकी वजह से जो आपकी लेफ्ट नाड़ी है वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है 5 से 10 मिनट में। 5 से 10 मिनट अगर आप टेढ़े होके लेफ्ट की साइड पे सो जाएंगे या लेट भी जाएंगे तो आपकी वो नाड़ी हो जाएगी बंद और पिंगला जो कि सूर्य की नाड़ी है वो इग्नाइट हो जाएगी, स्टार्ट हो जाएगी। उसके स्टार्ट होते ही आप देखिए आपको मिलेगा आराम, कोल्ड भागना शुरू हो जाएगा और जुकाम वाला बाबा 1-2 दिन के अंदर ही आपसे दूर हो जाएगा। आसान आसान उपाय हैं, बिना पैसे के उपाय हैं, आपके आजमाने की देर है, करिए तो सही इसको। घर हो तो ऐसा, ये वही प्रोग्राम है जो आपको ऐसे नुस्खे देता है, ऐसे गुर देता है, ऐसी टिप्स देता है, ऐसे सीक्रेट्स बताता है जो आपके घरों में हैं, आपके पास हैं और उसमें पैसे नहीं लगते, डॉक्टर की ज़रूरत नहीं और चीज़ें ठीक हो सकती हैं। आजमा के देखिएगा इसको एक बार। लिंक ज़रूर आगे भेजिएगा इस चैनल का, क्योंकि चैनल 5 हिंदी जिस पे हम ये प्रोग्राम्स डाल रहे हैं, ये घर हो तो प्रोग्राम, घर हो तो ऐसा प्रोग्राम आपके लिए ही बनाया गया है, विशेष रूप से एक आम इंसान के लिए बनाया गया है। इसके लिंक्स अपने मित्रों को आगे भेजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए और बताइए आपकी प्रॉब्लम क्या है, तो मैं उसके ऊपर प्रोग्राम्स बना के बताऊंगा कि इसके लिए आपको क्या करना है। तो कैसा लगा आपको कार्यक्रम, फीडबैक दीजिएगा ज़रूर। शुक्रिया आपका।